Namaskar and very good afternoon, dear students and learners. I am Kusum Prasad and you all are watching us on eVidya channel number 10. So get ready to study social science, as this session is for social science class 10 students. And today we are going to understand chapter Nationalism in India part 2. And to teach this subject, our today's expert is Sri Sushil Kumar sir. वेलकम सर, आपका बहुत बहुत स्वागत। धन्यवाद मैम, और पीएम विद्या चैनल देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। जी सर, है पीजीटी हिस्ट्री केवी आसनसोल वेस्ट बंगाल से। तो सर बताएंगे आपको इस चैप्टर में क्या कुछ है, और इसका एक पार्ट एक सेशन हो चुका है, आप चाहें तो इसके बाद वो YouTube चैनल से उस पार्ट को देख सकते हैं, उस चैप्टर को एक बार गो थ्रू कर सकते हैं, ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और सर भी आपको एक फास्ट रिकैप भी बताएंगे, और हम बता देते हैं हमारे वेरियस मीडियम्स किस तरह से आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं और अपने फीडबैक, अपने सुझाव साझा कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, आप नोट कीजिए, आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारा फ़ोन नंबर है 8800440559, एंड यू कैन ऑल्सो ईमेल अस, अवर ईमेल आई डी इज dth.class10@cieet.nic.in। And we want to share a very important message related to G20. We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India G20 presidency would be a watershed moment in our history, as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiv Kutumbakam, or the world is one family. तो आइए शुरुआत करते हैं इस सत्र का, सोशल साइंस का सत्र है और क्लास 10 के स्टूडेंट्स के लिए। अब हम रुक करते हैं सुशील सर की तरफ। जी सर, लेट्स बिगिन दिस सेशन सर। जी मैम, थैंक यू वंस अगेन मैम, एंड once again I welcome all the viewers of the PME Vidya channel in the second session of Nationalism in India. Dear students, we have already covered the first session. First of all, let me see what topics we have covered in session 1. Factors that led to the rise of nationalism in India. Arrival of Mahatma Gandhi in India as a political leader. The idea of Satyagraha, the Rowlatt Act and Jallianwala Bagh incident, few topics of beginning of non-cooperation in India. Now let's see what are the next topics that we have to cover in session 2. Beginning of non-cooperation in India, proposals decided under non-cooperation movement, reasons of failure of non-cooperation movement, formation of Simon Commission and its protest in the entire India, declaration of Purna Swaraj, launch of civil disobedience movement. So students, as already I have said, in the session 1, we have discussed that after 3 successful Satyagraha movement, Gandhiji decided to launch an all India Satyagraha against the Rowlatt Act. मैंने पहले भी बताया था, ऑलरेडी टोल्ड यू अर्लियर, दैट इवन आफ्टर द सक्सेस इन ऑल द 3 सत्याग्रह मूवमेंट्स, गांधी जी फेल्ट अ मूवमेंट दैट वुड बी लॉन्च टू द एंटायर इंडिया, एंड इट वाज अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी इन द फॉर्म ऑफ रॉलेट एक्ट। ऑलरेडी यू हैव रेड अबाउट ऑल द थिंग्स, ऑल द प्रोविजंस ऑफ रॉलेट एक्ट एंड व्हाई इट वाज बीइंग प्रोटेस्टेड बाय the people in the entire country. But again we know, due to the repressive measures taken by General Dyer, the infamous Jallianwala Bagh massacre took place and hundreds of people were killed by the General Dyer and his team. Therefore finally Gandhiji called off the movement and felt the need to launch a broad-based movement in India
in which people from different social groups, people from different part of the country could participate. So let's go ahead. After the Jallianwala Bagh massacre, Gandhiji called off the satyagraha. One more reason was to call off the Rowlatt satyagraha, as satyagraha was limited to the towns and cities only. Now Gandhiji was certain a broad-based movement could be possible only when Hindu and Muslims come together. We can't launch a movement against Britishers when the people of India will come together. So he was finding an issue in which both Hindu and Muslims could bring under an umbrella, and he felt Khilafat movement is such an issue in which he could bring both two communities together under one umbrella. So what was Khilafat movement? Just look around the issue, bachcho. After the defeat of Turkey in World War I, the post of Khalifa was terminated. Therefore, two Muslim leaders, Shaukat Ali and Muhammad Ali, decided to launch a nationwide Khilafat movement against this. Sushil sir, I want to ask a question, sir. So, who was Khalifa and why were movement organized to restore the post of Khalifa in India too, sir? Actually, after the death of Muhammad Sahab, there was a challenge of successor, and that's why the post of Caliph, which means also Khalifa, that is also known as the successor. So, Muhammad Sahab ke baad, unke successor ke taur pe Khalifa namak पद का सृजन किया गया, क्रिएट किया गया, हु इज नोन एज द स्पिरिचुअल एंड द पॉलिटिकल लीडर ऑफ द एंटायर इस्लामिक कम्युनिटी, हु इज रिगार्डेड बाय ऑल द मुस्लिम्स थ्रू आउट द वर्ल्ड. सो व्हेन आफ्टर द डिफीट ऑफ तुर्की इन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, व्हेन द पोस्ट ऑफ कैलिफ और द खलीफा वॉज टर्मिनेटेड, द मुस्लिम्स throughout the world started to condemn this step done by the Britishers and started to protest throughout the world. Such a movement also started in India by two Muslim brothers, Shaukat Ali and Muhammad Ali, which was known as Khilafat movement. And Gandhiji saw this Khilafat movement as a great opportunity to bring both Hindu and Muslims together under one umbrella. Therefore, Gandhiji discussed with Ali brothers about the possibility of a united mass action on the issue. Ab challenge yahi pe khatam nahi tha. He convinced Ali brothers to bring them with the non-cooperation movement, but he also had to convince other leader of the Congress party about the merging of the Khilafat movement with the non-cooperation movement. So, in year 1920, at the Calcutta Congress session, he convinced other leaders of Congress party to start a non-cooperation movement with the support of Khilafat to get the Swaraj. Mahatma Gandhi, ab yahan bachcho ek sawal ho sakta hai, aap ye pooch sakte hain ki sir aakhir non-cooperation movement hai kya? Bachcho, Gandhi ji ne 1909 mein ek pustak likhi thi. It is known as हिंद स्वराज. 1909 में ही उन्होंने ये बात कहा था कि भारत में जो ब्रिटिश रूल है, इट इज एस्टेब्लिश्ड ओनली विद द कोऑपरेशन ऑफ इंडियन, एंड इफ इंडियन विल रिफ्यूज टू कोऑपरेट विद द ब्रिटिशर्स, द ब्रिटिश रूल वुड ऑटोमेटिकली विल कोलैप्स एंड स्वराज वुड कम टू इंडिया, एंड दैट्स व्हाई दिस मूवमेंट इज नोन एज non-cooperation movement. अब ये non-cooperation movement को आगे कैसे बढ़ाएं? क्या-क्या proposals non-cooperation movement के तहत रखे गए थे? इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। गांधी जी और उनके followers ने सबसे पहला जो proposal रखा था, surrender of award and title. It means ब्रिटिश सरकार अपने जो भी उनके loyal लोग होते थे,
जिनको वो समझती थी कि उनके लिए सरकार के लिए कुछ अच्छा काम कर रहे हैं, उनको तरह तरह के अवार्ड्स और टाइटल दिया करते थे, जैसे राय बहादुर का टाइटल, सर का टाइटल, ऐसे बहुत सारे टाइटल्स और रिवार्ड्स ब्रिटिश सरकार के द्वारा दिए जाते थे उनको सरेंडर करना. इट वॉज द फर्स्ट प्रपोजल अंडर द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट. देन आफ्टर बर्कआउट ऑफ सिविल सर्विसेज, आर्मी, पुलिस, कोर्ट्स एंड इवन द इलेक्शन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, यानी कोई भी इंडियन इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट नहीं करेगा, इवन आर्मी, पुलिस, कोर्ट्स और सिविल सर्विसेज के जो जॉब्स कर रहे हैं उन जॉब्स को भी वो छोड़ देंगे. लिविंग ब्रिटिश स्कूल एंड बायकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स, विदेशी वस्तुओं का भी बहिष्कार करना था और ब्रिटिश स्कूल में पढ़ाई पर भी रोक लगानी थी. इसके अलावा इनकेस द गवर्नमेंट टेक रिप्रेसिव मेजर्स, ए फुल सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन वुड बी लॉन्च. और ये कहा गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के तहत कि अगर इन कदमों के बाद अगर ब्रिटिश सरकार कोई रिप्रेसिव स्टेप्स उठाती है, कोई शोषणकारी कदम उठाती है, तो एक सिविल डिसोबीडियंट मूवमेंट को भी आगे जाके लॉन्च किया जा सकता है, इसका प्रपोजल में रखा गया. ऑल्दो फ्यू लीडर्स हैड कंसर्न एंड वर रिलक्टेंट टू बॉयकॉट लेजिस्लेटिव इलेक्शंस, बट गांधी जी एंड अली ब्रदर्स ट्यूड एक्सटेंसिवली टू मोबिलाइज पॉपुलर सपोर्ट. देखिए कुछ कांग्रेस के नेता इसके सपोर्ट में नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद गांधी जी और अली ब्रदर्स ने ज्यादा से ज्यादा लोगों का सपोर्ट हासिल करने के लिए पूरे भारत का उन्होंने भ्रमण किया और ज्यादा से ज्यादा लोगों को नॉन कॉपरेशन के साथ जुड़ने का प्रयास किया. और इस तरीके से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत होती है. और बच्चों, जैसे ही नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत होती है तो पूरे भारत में, इंटायर इंडिया, ये मूवमेंट बहुत तेजी से फैलता है. नॉर्थ इंडिया में भी, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में भी, साउदर्न इंडिया में भी आप देखेंगे ये मूवमेंट बहुत तेजी से फैलता है. और एक समय शुरुआत में तो ऐसा लगने लगता है कि बहुत जल्दी ब्रिटिश सरकार जो है अस्त व्यस्त हो जाएगी, ब्रिटिश शासन चरमरा जाएगी. देख सकते हैं क्या क्या हुआ. गांधी जी की आह्वान पे इन द सिटीज थाउजेंड ऑफ पीपुल, स्टूडेंट्स एंड प्रोफेशनल बॉयकॉटेड द फॉरेन गुड्स एंड सर्विसेज, एंड एज अ रिजल्ट द इंपोर्ट ऑफ फॉरेन क्लोथ between 1921 and 1922 from rupees 102 crore to only rupees 57 crore. Even in the countryside of Awadh, peasants refused to pay begar and demanded reduction of revenue. You can also see tribal peasants of Budem Hills under the leadership of Allayaru Sitaram Raju in Andhra Pradesh also led the guerrilla war against the forest law. जंगलों में भी हमने देखा कब्जा कर लिया था ब्रिटिश सरकार ने, और वहां पे जो जंगलों के जो मूल जो ट्राइबल कम्युनिटीज है जिनका अधिकार हुआ करता था उनको जंगलों से बेदखल करने की कोशिश की जा रही थी. इसके खिलाफ आंध्र प्रदेश में भी अल्लू सीताराम राजू के नेतृत्व में उड़े मिर्च में जो ट्राइबल प्रेजिडेंट थे उन्होंने फॉरेस्ट लॉ के खिलाफ बगावत कर दी. द प्लांटेशन वर्कर्स ऑफ असम आल्सो लेड द वॉर अगेंस्ट द इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट ऑफ 1859. यानी असम के जो टी प्लांटेशन थे वहां पे भी जो टी प्लांटेशन के वर्कर्स थे उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट करना शुरू किया और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ बगावत करनी शुरू कर दी. जी सुशील सर, तो ये क्या ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो था, जो आपने बताया बहुत ही ज्यादा एक्टिव था, तो क्या ये सफल रहा या असफल रहा सर? जी मैडम, वही अभी बात करना चाह रहे हैं. बच्चों, अभी हमने बताया कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बहुत तेजी से फैला. आपने देखा डिफरेंट सोशल क्लासेस ने भी पार्टिसिपेट किया, हिंदुओं ने भी पार्टिसिपेट किया, मुसलमान भी जो है एक अम्ब्रेला के अंदर में आए. आपने देखा कि शहर के जो डिफरेंट प्रोफेशनल थे उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया, छात्रों ने भी पार्टिसिपेट किया, शहर के लोगों ने हाउस होल्ड सामान भी जो फॉरेन गुड्स थे उनको भी बॉयकॉट करना शुरू कर दिया. किसानों ने भी ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट कदम उठाना शुरू किया. ट्राइबल कम्युनिटीज, नॉर्थ ईस्ट के प्लांटेशन वर्कर्स, सभी लोगों ने बॉयकॉट करना शुरू किया. बच्चों, बट इट इज अनफॉर्चुनेट एज सून एज द मूवमेंट गोज डाउन, जितने तेजी से आगे बढ़ा उतने ही तेजी से मूवमेंट स्लो डाउन भी होना शुरू हो. बच्चों, आपके मन में सवाल उठ सकता है कि सर आखिर ऐसा क्यों हुआ? आखिर जब इतने बड़ी संख्या में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, डिफरेंट सोशल क्लास ने पार्टिसिपेट किया, तो इतनी तेजी से ये मूवमेंट फैल भी क्यों हुई? बच्चों, इसके पीछे बहुत सारे रीजन थे
और फाइनली एक कंटेम्पररी रीजन था हम सबके बारे में बताएंगे। सबसे पहला कारण बच्चों देख सकते हैं आप कि फॉरेन गुड्स का बहिष्कार किया जाना लगा, फॉरेन जो सर्विसेज थे उनको भी बायकॉट किया गया, लेकिन बच्चों अल्टरनेटिव सर्विसेज को रिंस्टॉल नहीं किया गया। अब आप देखिए फॉरेन स्कूल में बच्चे पढ़ाई नहीं करेंगे, लेकिन देसी स्कूल की संख्या में इंक्रीज नहीं किया जा सका, ये पॉसिबल नहीं हो पाया कि देसी स्कूल की संख्या को बढ़ाया जा सके। इसी तरह आप देखिए विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार तो किया गया, लेकिन देसी वस्तुओं का प्रोडक्शन इतने पर्याप्त मात्रा में नहीं हो पा रहा था कि वो लोगों की जरूरत को पूरा करता। इसके अलावा विदेशी जो वस्तुएं थी वो मशीनों से बनाई जाती थी, जिनकी लागत भी क्या होती थी, कम हुआ करती थी, जबकि देसी वस्तुओं की कीमत बहुत महंगी हुआ करती थी। इसके अलावा इट वॉज वेरी अनफॉर्चुनेट कि गांधी जी ने जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया था, उन्होंने कहा था कि ये जो है कंप्लीटली नॉन वायलेंट मूवमेंट होगा, लेकिन बच्चों हर तरफ गांधी जी का नाम लेकर, चाहे वो किसान हो, चाहे वो टी प्लांटेशन के वर्कर्स हो, चाहे वो ट्राइबल कम्युनिटीज के लोग हैं, उन्होंने ये कहना शुरू किया कि गांधी जी ने हमें कहा है कि जमीनें हमारी है, जंगल हमारी है, बगान हमारे हैं और अंग्रेज इस पे कब्जा नहीं कर सकते, और इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति उत्पन्न हुई, जगह जगह पे दंगे फसाद होने लगे, जगह जगह पे मारपीट होना शुरू हुई। स्थिति इतनी तेजी से बढ़ी कि फाइनली इन फरवरी 1922 बच्चों यू कैन सी महात्मा गांधी डिसाइडेड टू विथड्रॉ द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बिकॉज अ प्लेस अ विलेज इन चौरा चौरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश there was a situation of conflict between the people and the police, and as a result people became very angry, they became very violent and burned the police station along with the policemen. इस घटना से गांधी जी पूरी तरह से व्यथित हुए और फाइनली उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विथड्रॉ करने का डिसीजन लिया। चलिए अब बच्चों यहां पे क्या होता है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बाद गांधी जी बहुत दुखी हो जाते हैं और कुछ समय के लिए एक्टिव पॉलिटिक्स से एक ब्रेक सा ले लेते हैं, एंड देन ही रिटर्न बैक टू साबरमती आश्रम ऑफ गुजरात, जहां पे वो सोशल रिफॉर्म्स की दिशा में काम करना शुरू कर देते हैं। वहां वो खादी के उत्पादन पे जोर देते हैं, वहां पे वो लोगों को सैनिटेशन साफ सफाई के बारे में लोगों को सिखाते हैं और एक तरीके से सोशल वर्क की ओर ध्यान लगाना शुरू कर देते हैं। इस बीच कांग्रेस के जो दूसरे लीडर हैं वो भी एक तरीके से टायर्ड हो जाते हैं इस मास स्ट्रगल से, और वो प्रोविंशियल काउंसिल इलेक्शन में दोबारा पार्टिसिपेट करने का इरादा बनाना शुरू कर देते हैं। उनका मानना होता है कि ब्रिटिश सरकार और उनकी नीतियों के खिलाफ हम तभी विरोध कर सकते हैं जब हम सरकार के साथ रहेंगे, सरकार के साथ रहते हुए ही हम डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की वकालत कर सकते हैं, हम सरकार से अलग होके हम सरकार की मुखालफत नहीं कर सकते। लेकिन जो यंग लीडर थे कांग्रेस के उस समय के, जैसे जवाहरलाल नेहरू जी, जैसे सुभाष चंद्र बोस जी, ये यंग लीडर्स कांग्रेस के मॉडरेट लीडर्स के समर्थन में नहीं थे। उनका जो आइडिया था दे वर मोर अग्रेसिव कंपेयर टू द मॉडरेट लीडर्स लाइक मोतीलाल नेहरू एंड चित्तरंजन दास, और यही कारण है कि इस समय कांग्रेस में एक सेपरेशन जैसी स्थिति हो जाती है और मोतीलाल नेहरू जी और सी आर दास जी के नेतृत्व में एक नई पार्टी बनती है, स्वराज पार्टी, जो काउंसिल इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का इरादा बनाती है। कांग्रेस में कॉन्फ्लिक्ट की स्थिति चलती रहती है। इसी दरमियान ब्रिटिश सरकार एक नया कमीशन बनाती है, साइमन कमीशन। आइए हम देखते हैं कि साइमन कमीशन क्या था और क्या लोगों ने साइमन कमीशन को एक्सेप्ट किया। बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं साइमन कमीशन था क्या। साइमन कमीशन वाज सेट अप अंडर सर जॉन साइमन टू लुक इनटू द फंक्शनिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम ऑफ इंडिया एंड टू सजेस्ट चेंजेस। भारत में संवैधानिक क्या क्या बदलाव किए जा सकते हैं, क्या क्या संवैधानिक सुधार किए जा सकते हैं, इसके लिए एक 7 मेंबर कमिटी बनी सर जॉन साइमन के नेतृत्व में,
जो भारत में संवैधानिक बदलावों के लिए सुझाव देने वाले। बट बच्चों, व्हाट वाज द प्रॉब्लम बिहाइंड इट? इट वाज अ 7-member कमिटी, बट नन ऑफ द मेंबर ऑफ दिस कमिटी वाज इंडियन। अब बताइए, भारत के लिए संवैधानिक सुधार की बात कर रहे हैं और उसमें एक भी भारतीय शामिल ना हो। यही कारण है कि जैसे ही साइमन कमीशन 1928 में इंडिया पहुंचा, ऑल पार्टीज इंक्लूडिंग कांग्रेस एंड मुस्लिम लीग स्टार्टेड टू प्रोटेस्ट विद अ स्लोगन, गो बैक साइमन। बच्चों, इसी प्रोटेस्ट मूवमेंट में आपने सुना होगा एक बहुत बड़े कांग्रेस के लीडर लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हो गई, जो लाल बाल पाल जो एक तिकड़ी थी, उस तिकड़ी के एक अहम अंग हुआ करते। ऐसे कंडीशन में जो भी प्रोटेस्टर थे, जो भी विरोधी थे, उनको पेसिफाई करने के लिए उस समय के वायसराय लॉर्ड इरविन ने लोगों को पेसिफाई करने के लिए, कांग्रेस के लीडर को पेसिफाई करने के लिए भारत को डोमिनियन स्टेट तक देने का वायदा किया। लेकिन इसके बावजूद कांग्रेस के लीडर सेटिस्फाइड नहीं हुए और इस स्थिति का फायदा मिला कांग्रेस के जो रेडिकल लीडर थे, जो यंग लीडर थे, उनको। इस समय जो मॉडरेट लीडर थे, उनका प्रभाव कांग्रेस पार्टी से लगातार कम होता चला गया। जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस जैसे नेता जो हैं, ज्यादा असर्टिव प्रूव हुए। इन दिसंबर 1929 लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, जिसकी प्रेसिडेंसी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की, और यहीं पे कांग्रेस पार्टी के अधिवेशन में पहली बार पूर्ण स्वराज का नारा लगाया गया या भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई। और यह तय किया गया कि आने वाले 26 जनवरी 1930 में भारत में इंडिपेंडेंस डे मनाया जाएगा। बच्चों, लेकिन ये सेलिब्रेशन ज्यादा लोगों को अट्रैक्ट नहीं कर पाया, ज्यादा लोगों को अपनी ओर खींच नहीं पाया। और तभी गांधी जी, जो अभी तक साबरमती आश्रम में थे, उन्होंने साबरमती नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की असफलता के बाद भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के आंदोलन को एक नई दिशा देने के लिए उन्होंने एक नया हथियार ढूंढ लिया और उन्होंने एक नया आंदोलन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लॉन्च करने का इरादा कर। जी सर, क्या था सिविल डिसोबीडियंस? सुशील सर, आप थोड़ा ब्रीफ में बता दीजिए इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में। जी, दिस इज द लास्ट स्लाइड एक्चुअली। जी, तो बच्चों, आज हम आपको सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की सिर्फ शुरुआत के बारे में बताएंगे, इसके नेक्स्ट टॉपिक हम अगले सेशन में बताएंगे। बच्चों, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का जो सबसे बड़ा हथियार गांधी जी को मिला, दैट वाज टैक्सेशन ऑन साल्ट। बच्चों, साल्ट एक ऐसा इशू है जो सभी लोगों के द्वारा कंज्यूम किया जाता है, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे हिंदू हो या मुस्लिम हो, भारतीय समाज के सभी वर्गों के द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता है। 31 जनवरी 1930 को इसीलिए गांधी जी ने वायसराय लॉर्ड इरविन को एक लेटर भेजा, जिसमें 11 डिमांड्स रखे गए, जिसमें एक डिमांड साल्ट टैक्स का अबोलिशन भी था। जैसा कि बताया, साल्ट एक एसेंशियल आइटम है फूड का, और उसपे ब्रिटिश सरकार की मोनोपोली थी इसके प्रोडक्शन को लेकर। गांधी जी ने एक तरीके से एक अल्टीमेटम भेजा कि हमारे इन 11 मांगों को मान लिया जाए, और अगर नहीं माना जाएगा तो 11 मार्च को हम क्या करेंगे, एक नए मूवमेंट की शुरुआत करेंगे। जी, तो सिविल डिसोबीडियंस। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, और हमें काफ़ी आपने जानकारियाँ दी, हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को आपने गाइड किया। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। डियर जी, डियर स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और जाने से पहले मैं बताना चाहूँगी, NCERT टेक्स्ट बुक्स फॉर 2023-24 आर अवेलेबल थ्रू आउट द कंट्री, एंड दीज टेक्स्ट बुक्स मे बी परचेज डायरेक्टली फ्रॉम द NCERT सेल काउंटर्स लोकेटेड एट न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता एंड गुवाहाटी, एंड दीज सेल काउंटर्स विल बी फंक्शनल ऑन ऑल द डेज इंक्लूडेड गैजेटेड हॉलीडेज, सैटरडेज, संडेज फ्रॉम 9:30 AM to 6 PM, and you can also download it for free from our website ncertbooks.ncert.gov.in, and these books will be delivered at your doorstep without any delivery charges. And you can also download, you can also if you want the PDF of the soft copy of the PDF version, you can also download it for free from NCERT Diksha E Pathshala
and mobile app. So, dear students and learners, please visit the website ncrt.nic.in to know more about the authorized vendors. और इसी के साथ हमारा आज का ये सत्र सोशल साइंस का हम यही संपन्न करते हैं. लेकिन आप बने रहिए ई विद्या चैनल पर, क्योंकि कुछ ही पलों में हम फिर से हाजिर होंगे क्लास टेंथ के लिए मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट लेकर. और फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त और बने रहिए ई विद्या चैनल पर. नमस्कार.